अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे सिरप ज़ेमवी किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं, कि बच्चों में भी सिरप को इस्तेमाल करवा सकते हैं, क्या एक खांसी के लिए बेहतरीन शरबत है या नहीं, और इसके अलावा क्या डायबिटिक पेशेंट हैं जो शुगर के मरीज़ हैं उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। ये जैसा कि आजकल स्मोक सीज़न चल रहा है, तो स्मोक की वजह से काफ़ी गला ख़राब है, खांसी है, चेस्ट इन्फेक्शन है, सीने में जकड़न है, सांस की प्रॉब्लम रहती है। तो क्या उस सूरत में इस सिरप का इस्तेमाल करना कैसा रहेगा, तो आज की इस वीडियो में हम मुकम्मल डिटेल के साथ बात करेंगे। तो जिन दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त मिलती रहे। तो नाज़रीन, चलते हैं अब हम अपने टॉपिक की तरफ। सिरप ज़ेमवी कफ़ शरबत ये आईवी लीफ में होता है, बहुत ही ज़बरदस्त है, जो कि हर्बाटिक इंग्रेडिएंट से तैयार किया गया है। जिनके गले में दर्द रहता हो, सांस की बीमारी रहती हो, सीने में जकड़न रहती हो, तो उनके लिए ये बेहतरीन शरबत है। ये जिनको सांस की प्रॉब्लम रहती है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और उसके अलावा जो डायबिटिक पेशेंट हैं, शुगर वाले, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और नाज़रीन, जो हार्ट के पेशेंट हैं यानी दिल के मरीज़ हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसा कि आजकल वेरिएंट चल रहा है स्मोक का है, तो उसमें गला ख़राब है, सांस की प्रॉब्लम हो रही है, खांसी काफ़ी ज़्यादा है, जो कि बहुत सारे सिरप इस्तेमाल करने के बावजूद भी मरीज़ों को आराम नहीं आ रहा। तो नाज़रीन, इस सिरप का इस्तेमाल करें, बहुत ही ज़बरदस्त है। बच्चों में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं और बड़ों में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, और शुगर के पेशेंट भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है सिरप। अगर हम इसके तरीक़ा इस्तेमाल की बात करें तो 2-2 चम्मच तीन मरतबा इसको इस्तेमाल करें। नाज़रीन, इसको आपने नीम गर्म पानी में इस्तेमाल करना है। हल्का नीम गर्म आधा कप पानी ले लें और 2 चम्मच इसके ऐड कर लें। सुबह दोपहर शाम आप इसका इस्तेमाल करें, बहुत ही ज़बरदस्त है। तकरीबन विद इन 20 to 30 मिनट के अंदर ये आपके अंदर से रेशा निकालेगा। जो चेस्ट इन्फेक्शन है, नीम गर्म पानी में जब आप इस्तेमाल करेंगे, और बच्चों को ऐसे दे सकते हैं, बड़ों में ज़रा नीम गर्म पानी में इस्तेमाल कर दें। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, आप इसका इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह जो आपके छाती का मसला है, सीने की जकड़न है, और उसके अलावा रेशे की वजह से वॉमिट कभी कभी फ़ील होती है या गले में दर्द रहता है, तो आप जब इसका इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। और दूसरा ये है कि ठंडी और खट्टी चीज़ों का परहेज़ किया जाए। दही लस्सी जैसा कि खट्टी चीज़ें जितनी भी हैं नहीं खानी। और उसके अलावा स्मोक से बचने के लिए जो एहतियाती तदाबीरें हैं, जैसा कि मास्क है या रुमाल है या कोई भी कपड़ा इस्तेमाल करें, ताकि डस्ट स्मोक अंदर ना जाए गले के अंदर। जैसे ही हम सांस लेते हैं तो स्मोक की वजह से, आलूदगी की वजह से गला ज़्यादा ख़राब रहता है। फिर हम चाहे मेडिसिन भी इस्तेमाल करते रहेंगे तो तबीयत बेहतर नहीं होगी, और इसी गले की वजह से जिस्म में दर्द, बॉडी पेन, घबराहट, मेडिसिन खा खा के थक चुके हैं। तो नाज़रीन, इसमें यह है कि एहतियाती तदाबीरें बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप एहतियाती तदाबीरें इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। ये सिरप आपको हर पाकिस्तान में हर फार्मेसी पर अवेलेबल है, आप इजीली ले सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। उम्मीद है कि नाज़रीन आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अपना ख़याल रखिएगा, दोस्त अहबाब का ख़याल रखिएगा, और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। नमाज का एहतमाम कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ने के बाद।